एक प्यारा सा पपी गार्डन में तितली के साथ खेल रहा होता है। तब अचानक एक छोटा सा चूहा चीं चीं करता हुआ भागता है। पपी सरप्राइज हो जाता है और भाव भाव करके उसके पीछे भागता है। तभी क्यूट सी बिल्ली ट्री के पीछे से जंप करती है। दोनों मिलकर चूहे को घेर लेते हैं, पर तभी चूहा उन्हें बाय बाय बोलकर टीज करता है और अचानक चकमा देकर गायब हो जाता है। पपी और कैट दोनों हंसते हैं और हाई फाइव करते हैं।